तो दोस्तों आज हमने रिसीव किया है फ्लिपकार्ट की तरफ से डीजो वॉच 2। आइए देखते हैं इसकी अनबॉक्सिंग करके कि अंदर क्या मटेरियल है, कैसा मटेरियल है ना। अभी तो ये मुझे लगभग 2000 रुपये का पड़ा है और इसके प्राइस दोबारा से बढ़ने वाले हैं। ये इसका लॉन्चिंग प्राइस था कि रियलमी की तरफ से आने वाली वॉच है। ओहो हो, वॉच तो देखने में बड़ी मज़ेदार से लग रही है। ये सिलिकॉन स्ट्रैप के साथ थोड़ा सा वेट है इसके अंदर, वजन है। और यहाँ पे अगर हम इसको करें अनपैक, वॉच तो देखने में काफ़ी ज़बरदस्त है। डायल भी अच्छा है। ये एल्यूमिनियम फ्रेम के साथ आता है, मेटल फ्रेम है, मेटलिक फ्रेम। पीछे सेंसर्स हैं शरीक। इसको थोड़ी देर में देखेंगे बॉक्स के अंदर और क्या क्या है, एक बार इस पर हम नज़र मारते हैं। ओके, सो हियर वी गेट चार्जिंग डॉक और गन। कैसे यूज़ करना है, क्या है, नहीं, आप इसमें देख सकते हैं। गारंटी कार्ड है नहीं? नहीं,